वह सोचता था कि यह बस एक मजाक है। हर बार जब वह चिल्लाता, शेर शेर, गांव वाले दौड़ पड़ते धड़कते दिलों के साथ, और फिर समझ जाते कि यह सिर्फ उसकी शरारत थी। उसकी हंसी गूंजती रही, लेकिन धीरे धीरे भरोसा खत्म हो गया। लेकिन परछाइयां हमेशा नहीं हंसती। एक शाम सचमुच शेर आ गया। उसकी दहाड़ ने जमीन को हिला दिया। लड़के की चीखें रात भर गूंजती रहीं, लेकिन कोई नहीं आया। अब लोग उस पर विश्वास ही नहीं करते थे। सुबह जब सूरज उगा, गांव में सिर्फ सन्नाटा था। और यही सबक है, झूठ से खेलोगे तो सच तुमसे खेल जाएगा।